तो गाइस, कैसे हो आप सब। आशा करता हूँ कि बढ़िया होंगे। H44 IC से बना हुआ है एम्पलीफायर। मैंने खुद ही बनाया था। इसका वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, और चाहे तो मेरा चैनल पे अपलोड किया हुआ है शॉर्ट वीडियो, वह भी देख सकते हो। तो चलो इसका फुल साउंड टेस्ट करते हैं। इसमें कूलिंग फैन भी लगा हुआ है। और गाइस, हम जैसे छोटे यूट्यूबर को भी सपोर्ट कर दिया करो। ये वाले स्पीकर को मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। Play by USB drive. एयर काफ़ी ज़्यादा पास हो रही है। तो गाइस, हमें भी थोड़ा सपोर्ट कर दिया करो। चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए हमारे साथ। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।